यह विशाल कबूतर एक खड़े हवाई जहाज पर एक सेब का छोटा पौधा लगाता है और हर रोज उसमें पानी देता है। धीरे धीरे पौधा बड़ा होने लगता है और उसमें फल लगने लगते हैं। अब कबूतर के पास हजारों की संख्या में फल हो गए थे। फिर कबूतर फल तोड़कर खाने लगता है। फिर कबूतर नीचे आता है, तभी हवाई जहाज उड़ जाता है। कबूतर उसे रोकने की पूरी कोशिश करता है, लेकिन वह नहीं रुकता। फिर कबूतर रोने लगता है क्योंकि किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।